क्या आपको बर्प्स की प्रॉब्लम है? सारा दिन खट्टी खट्टी डकारें आती हैं, इनडाइजेशन रहता है, ब्लोटिंग रहती है, गैस की प्रॉब्लम है, एसिडिटी है। इसके लिए मैं आपके लिए एक आसन लेके आई हूँ और एक प्राणायाम। करना क्या है, आप दोनों पैरों को मोड़कर वज्रासन में घुटनों के बल बैठ जाएं और कम से कम खाना खाने के बाद 10 मिनट इस आसन में आप रेगुलर अभ्यास करें। इससे आपका खाना डाइजेस्ट होगा। नेक्स्ट करेंगे सूर्य भेदी प्राणायाम। राइट नॉस्ट्रिल से 10 की गिनती में सांस भरें और लेफ्ट नॉस्ट्रिल से निकाल दें, फिर राइट से भरें और लेफ्ट से निकाल दें।